अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो के साथ मैं हूँ मरियम आरिफ और यकीनन आप सब बोर हो रहे होंगे। तो बोर होना छोड़ दें, क्योंकि मेरे पास आज बहुत ज़बरदस्त आइडिया है जिसे करके आप अपनी बोरिंग लाइफ को एंजॉयबल बना सकते हैं। हमारे घर काफ़ी दिनों से स्पैरोज़ बहुत आ रही थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इनके लिए कुछ करूँ। लेकिन शॉप्स तो लॉकडाउन की वजह से बंद हैं, तो मैंने सोचा कि घर में ही कुछ करना पड़ेगा। और पुरानी चीज़ों को नया बनाना तो मेरा सबसे फेवरेट काम है। तो मैंने देखा कि हमारी छत पे कुछ पुरानी लकड़ियाँ पड़ी हुई थी। मैंने उनको इकट्ठा किया और जोड़ दिया, तो वो कुछ इस शेप में था। इस तरह बनाया मैंने एक घरनुमा शेप, और उस पर फिर मैंने कलर किया। सिर्फ ब्लैक कलर ही अवेलेबल था, इस वजह से मुझे सिर्फ ब्लैक कलर ही करना पड़ा इस पर। और कलर करने के बाद ये कुछ इस तरह दिखाई दे रहा था, जो कि काफ़ी बोरिंग लग रहा है। तो मैंने पेपर काट के उनकी स्पैरोज़ बनाई और उन स्पैरोज़ को ऐसे इस पर लगा दिया। इसकी वजह से ये काफ़ी कलरफुल लग रहा था और काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा था। तो होपफुली स्पैरोज़ की तरफ अट्रैक्ट होंगी। फिर मैंने इसमें खाने पीने के लिए भी कुछ चीज़ें रखी। और ये आप देख सकते हैं, ऐसे ये मुकम्मल हो गया। और ये आप देखिए कि स्पैरोज़ भी आ चुकी हैं और होपफुली स्पैरोज़ को ये पसंद भी आया होगा। और इनके लिए ये सब करके मुझे तो बेहद खुशी हो रही है। और होपफुली आपको भी मेरा आइडिया अच्छा लगा होगा कि घर की पुरानी चीज़ों को आप